हमारे सौर मंडल का तारा सूर्य। सूर्य के प्रकाश और गर्मी से सभी परिचित हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि सूर्य आवाज़ करता है? जी हाँ, सूर्य भी आवाज़ करता है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी और नासा ने 20 वर्षों से सूर्य के वातावरण का अध्ययन किया है और हम सूर्य की गति, उसकी तरंगों, लूपों और विस्फोटों को अपने कानों से सुन सकते हैं। नासा के अनुसार लहरें सूर्य के अंदर घूम रही हैं और सूर्य के अंदर उछल रही हैं। सूर्य शांत नहीं है। नासा के वैज्ञानिक एलेक्स यंग के अनुसार हमारे पास सूर्य के अंदर देखने के लिए सीधे तरीके नहीं हैं। हमारे पास सूर्य के अंदर जूम करने के लिए एक माइक्रोस्कोप नहीं है। इसलिए सूर्य के कंपन का उपयोग करने से हम इसके अंदर देख सकते हैं। ये कंपन वैज्ञानिकों को सूर्य के अंदर जटिल गति की श्रृंखला का अध्ययन करने की अनुमति प्रदान करता है। कंपनों से हम चारों ओर बहने वाली सौर सामग्री की विशाल नदियों को देख सकते हैं तथा सूर्य की परतों और जटिलताओं को समझने लगे हैं। नासा के गोडार्ड विजिटर सेंटर में सूर्य की आवाज़ें प्रदर्शित होती हैं। ये सौर और हेलियोस्फेरिक वेधशाला के 40 दिनों के मिशेल्सन डॉपलर इमेजर डेटा से उत्पन्न ध्वनियाँ हैं। सूर्य हम की ध्वनि उत्पन्न करता है। इसकी ओम की ध्वनि के साथ भी समानता की जाती है, लेकिन नासा ने कहीं भी यह उल्लेख नहीं किया है कि सूर्य द्वारा उत्पादित ध्वनि में ओम के साथ समानता है। आशा करते हैं कि सूर्य की ध्वनि से संबंधित वीडियो आपको पसंद आई होगी। अतः वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और हमारी आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।